ये है उत्तराखंड में पाई जाने वाली बिच्छू घास। ये शरीर के किसी भी हिस्से में अगर आपको टच कर जाए तो ये एक बिच्छू की तरह जो है टंक मारती है, जिससे शरीर में जलन होती है, खुजली होती है और हो सकता है आपको फीवर तक आ जाए। और इसमें जो है फॉर्मिक एसिड पाया जाता है, जिसके कारण इसमें जो है फॉर्मिक एसिड पाया जाता है, जिसके कारण आपको ये जलन और खुजली होती है और काफ़ी देर तक रहती है। यहाँ के लोकल रहने वाले लोग इसकी सब्जी बनाकर खाते हैं। ओके। और ये पूरी बॉडी को गर्म रखती है। यस। बाकी इससे आप दूरी बना के रखें तो ही ज़्यादा अच्छा है। तो ही ज़्यादा अच्छा है।